आज जब मैं हॉस्पिटल से वापस आ रही थी तो इतना प्यारा मौसम हो रहा था और फिर एकदम से इतनी तेज़ बारिश शुरू हो गई कि मेरा बारिश देखकर बारिश में नहाने का मन कर गया। तो सबसे पहले घर जाते ही मैं बारिश में नहाई और मैंने ऑर्डर किए अपने लिए पिज़्ज़ा, क्योंकि बहुत दिन हो गए थे और मम्मी पापा भी घर पे नहीं थे, तो दादी के लिए मैंने बना दी थी खिचड़ी। और फिर हम मैं मेरी दोनों बहनें हम लोग वेट करने लगे पिज़्ज़ा का, और ये हमारा पिज़्ज़ा आया बारिश में भीगता हुआ। फिर हमने खाया पिज़्ज़ा और की बहुत सारी बातें। सो या दिस इज़ हाउ आई स्पेंड माई रेनी डे एट होम। सो इफ़ लाइक सच वीडियोज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको बारिश वाले दिनों में क्या खाना पसंद है।